हेलो एवरीवन, माय नेम इज साहिब अली एंड आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं मिनी कार के लिए फ्रंट एक्सिल, जो कि हमने बनाया है पूरा पीवीसी पाइप से। सो गाइस, वीडियो को पूरा देखना एंड अगर आपको इसी तरह की वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।